तो हेलो गाइस, हम आए थे थार को निकालने पर हमारा ट्रैक्टर इसमें बच गया है। तो हमने बहुत ही मुश्किल से थार को बाहर किया, थोड़ा सा बाहर किया। तो ट्रैक्टर को टोचन करेंगे, इससे ट्रैक्टर को खींचते हैं, देखते हैं क्या निकल पाता है। ट्रैक्टर भी आसानी से निकल जा रहा है, पर इधर थोड़ा ऊंचा पड़ रहा है तो इससे निकलने में उसको दिक्कत हो रही है। तो हम थार से टोचन करेंगे इसको, और टोचन करने के बाद इसको बाहर निकालेंगे, देखते हैं क्या निकल सकता है या नहीं। बहुत ही आसानी से देखते हैं, थार ने बाहर कर दिया ट्रैक्टर को, आसानी से घुस